Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Friends, in the previous episode, there was a very important topic. The topic was how multiple jivatmas in the whole Prakriti, they combine with each other, they combine, then they get separated so that they can take on new forms. So this kind of activity, or you can call creativity, it keeps happening all the time, each moment in the Prakriti. But I think in that episode, one very important aspect was missing. And that was the question that how one reality, the first principle, became the multiple jivatmas in the Prakriti. This is a question which arises in the minds of many people, in the minds of many great philosophers, scientists, spiritualist, whoever, especially those people who are in spirituality. So this question is faced with almost all such people. How one became many? We have heard many times that scripture says that God became many, or one became many. One principle became many principles, jivatmas. Theoretically, it is a good proposition. But the question is, do we understand what does it mean when we say one became many in the Prakriti? In yogic science also, I always say this thing that one reality became multiple realities, multiple jivatmas in the Prakriti. And then the whole creation takes place, okay, using all these jivatmas, sakar and nirakar in the Prakriti, and the energy of consciousness, which controls the whole Prakriti. So this is the moot question, very important question. And if this question is actually answered, means if we actually see how one became many, then it will solve almost the whole mystery of this existence. So in this episode, Sharmaji will be explaining in Hindi how one reality became multiple realities called multiple jivatmas in Prakriti. Then what we were talking in the previous episode, how multiple jivatmas joins to form or to take on a particular form, okay, and then they get separated, again they join, and so on. So I would request Sharmaji to explain how one reality became multiple jivatmas in Prakriti. Sharmaji. आपने जो बताया कि पहले हमने एपिसोड में बताया था कि कैसे जो अंडे हैं कैसे आपस में जुड़ते हैं और चीजें बनती हैं बिगड़ती हैं और स्थित रहती हैं, ये बताया था। तो इस बारे में बिल्कुल प्योर तरीके से, अच्छी तरीके से उसमें स्पष्ट कर दिया था कि कैसे जुड़ती हैं। मगर अभी आज उसमें से एक पीस ये रह रहा था कि जो एक है वो अनेक कैसे हुआ। तो इसमें एक जो है वो अनेक होने की एक एनर्जी, जो उसकी चेतना है, चेतन शक्ति जिसे बोलते हैं,
या पावर या उसकी चेतनता बोलते हैं, चेतन की। तो हमने जो ये बताया था कि एक जो हमारा स्वरूप है या मूल जो हमारी आत्मा है वो चित्त है और नीचे की तरफ है। मगर हम पहले से एक बात बताते आ रहे हैं योगिक साइंस के माध्यम से कि जब हम नीचे की ओर पहला दर्शन करते हैं तो हम दूसरा दर्शन हम देखते हैं तो हमारे प्रत्यक्ष आंखों के सामने होता है। तो सब वहाँ प्रकृति के एक अंडे में अनेक जीवात्माएं और 50 साकार 50 निराकार की स्थिति उसके अंदर होती है और उसमें जीवात्माएं डूबती हैं, उखड़ती हैं उसमें लिक्विड में। तो ये हमने पहले योगिक साइंस के माध्यम से चीज बताई थी। अब एक चीज इसमें ये रह रही थी जिसे स्पष्ट कर रहा हूं कि अगर एक थी तो वो अनेक कैसे हुई। तो एक जो थी वो अनेक की स्थिति में इसलिए आई कि जो नीचे की तरफ थी चारों खाने चित्त थी और वो आंखों के सामने आई, तो जो बीच में गैप है आने का उसके, तो रन जो उसने किया है तो किसने किया है कि जो उसका जो चारों खाने चित्त था, जो चारों खाने चित्त था वो मूल था और मूल ने अगर रन किया तो वो चतुर्भुजाकार है, तो चतुर्भुजाकार ने रन किया, वहां पर साकार और निराकार नहीं है। ये बिल्कुल क्लियर कर दूं कि साकार और निराकार वहां पर किसी तरीके की कोई स्थिति नहीं है, मगर रन तो किया उसने, चली तो है क्योंकि आंखों के सामने तक आई है। तो उस आंखों के सामने तक आने में जो सिंगल पीस था मूल वो आया है, तो उसने स्थिति भी बदली है, टाइमिंग भी बदला है और स्थान भी बदला है। स्थिति भी बदली है, स्थान भी बदला है, समय भी बदला है, और इन बदलने की वजह से उसकी एनर्जी के अपने बदलने की वजह से अनेक एक के बाद एक लगातार उसमें उसके जो अनुभव हुए हैं, तो वो अनुभव हुए हैं, तो वो सिंगल पीस था इसलिए सिंगल पीस में ही वो अनुभव आए हैं। इसलिए वो एक से जितनी उसने स्टेप्स रखे हैं ऊपर तक मंजिल तक जाने के लिए और उस प्राकृतिक आने अंडे तक आने के लिए जितने भी स्टेप्स रखे हैं, तो उन्होंने उसकी उतने बार वो अनेक उसके विचारधारा और वो संकल्प की कहो या जो कुछ कहो वो उसकी वहां पर आई है। तो सिंगल पीस था इसलिए वो सिंगल बराबर आया, जो एक के बाद एक, एक के बाद एक वो लगातार चले गए, तो एक से अनेक होता हुआ चला गया। जब उसको पता चला कि हम अनेक हो गए, जब वो अंडे के अंदर आ गया, मतलब अंग के अंदर आ गया, अंडा मीन्स जो प्राकृतिक उसका चतुर्भुजा है उसका एक भाग जो लेटा है, करवट भर लेटा है, करवट भर जो लेटा है, हालांकि वो लेटा है, लेटे होने के कारण वो उसमें क्या है कि वो एक अर्ध चेतना जो लेट जो बिल्कुल चारों खाने चित्त जो मूल है वो तो बिल्कुल अचेत की तरह है, और जो अर्ध चेतना है जब करवट लेगा तो अर्ध चेतना या कुछ जागृत और कुछ निद्रा में, तभी वो करवट भर आया है। तो करवट भर आने की वजह से वहां पर 50% निराकार और 50% साकार है, सेंटर में वो आ गया। तो सेंटर में वो आ गया, चतुर्भुजाकार आ गया, तो अनेक है वहां पे, अनेक स्थिति वो उसने खुद इकट्ठी करी, बाकी कहीं से जन्म नहीं उनका हुआ, उसने खुद इकट्ठी करी वो अनेक, जो अनेक है तो वो अनेक जीवात्मा है। तो ये उसका एक मूल रूप है, ये उसकी स्थिति एक प्रतिबिंब है, उसका चेतना का प्रतिबिंब है। तो अब जब चेतना की प्रतिबिंब हुई तो, और जब अंदर बंद हुई तो एक अनेक स्थिति हुई, तो जब प्राकृतिक बनी जिसे हम प्राकृतिक बार बार कहते हैं वो एक अंडा हुआ, और जिसे हम परमात्मा कहे जो बाहर से घूम रहा तो वो दूसरी स्थिति हुई। तो वो जो दूसरी स्थिति हुई, तो ये चीज जो दो स्थिति हुई है, तो वो अनेक पहले हो लिया और द्वैत वो बाद में हुआ। अब द्वैत होकर के वो कार्यरत करेगा, अब वो कार्य करेगा, क्या कार्य करेगा कि एक तो वो खुद प्रतिबिंब है और जो प्रतिबिंब है वो कार्य करेगा। तो ये अब मुझे ये आप सोच विचार करके देखो कि जो प्रतिबिंब है और वो कार्य करेगा तो वो असली कार्य थोड़ा करेगा, उसके कार्य भी तो प्रतिबिंब ही होंगे, और वो इतने प्रतिबिंब उसके कार होंगे कि वो अरबों खरबों अंडे बना ले, अरबों खरबों क्या जो हमारे जिनकी हम गिनती नहीं इतने बना ले, मगर वो उसके लिए जो आत्म अनुभव आदमी है उसके लिए तो वो पूरे के पूरे अंडे रद्दी की समान है कि जितनी फोटो कॉपी आप कर लें और आप डंप लगा लें 10,000 करोड़ कर लें, तो ये आदमी की उन फोटो कॉपी में सब एक जैसी फोटो कॉपी है, तो वो तो सब ये रद्दी के समान है। वो तो जो पढ़ता है उसको वो उसके लिए सही है कि हाँ भाई इसमें ये लिखा है, इसमें बार बार उसी को पढ़ते रहे, युग बदलते रहते तो पढ़ते रहते, वो एक अलग विषय है।
तो जो वो एक स्थिति उसने एक से अनेकवा द्वैत होकर के कार्य किया, कार्य होने कार्य वो लगातार कर रहा है, अब कार्य उसे महसूस हो रहा है कि ये पूरा हो गया, तो पूरा होने के बाद में भी उसे बाद में अनुभव होता है कि ये तो अधूरा है, तो वो दोबारा से करने लगता है। वो उस कार्य को अपने स्वरूप को बना रहा है, और वो स्वरूप को बना तो लेता है मगर उसको इस बात की फीलिंग होती कि अधूरापन है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जीवात्मा जो उसमें बहुत सारी जीवात्मा है, वो साकार में, साकार निराकार में जो कुछ भी है वो सब समेटने में जुटी हुई है, क्योंकि वो अनेक हैं, तुलनात्मक हैं, सब समेटने जुटी हैं, तो जिसके जितना हाथ जो लग रहा है सब समेट रही है, तो वो अपने में पूर्ति नहीं होगी, और पूर्ति ना होने के कारण वो कार्य भी पूर्ति नहीं कर रहा है, इसलिए इनको भी पूर्ति नहीं हो रही है। ये यहाँ जो कुछ भी हो रहा है तो यहाँ परमात्मा और प्राकृतिक दो उन्हें भी अधूरापन है, और यहाँ जितने भी जीवात्माएं हैं इसमें साकार निराकार में जितने संपत्ति सुख संपत्ति इसमें भी अधूरापन है, और इसमें भी अगर पूरा हो जाए तो उन्हें कहीं ना कहीं फिर पूरे में कमी नजर आती, फिर वो उसमें कुछ करने लगते, ऐसे वो दोनों कर लेते। अनेक का भी वही काम है और दो का भी वही काम है, तो दो स्थिति हुई वो भी प्रतिबिंब है, और जो अनेक उसमें हुई है वो भी प्रतिबिंब है, और जो उन्होंने अनेक अंडे बनाए वो भी प्रतिबिंब ही है। जो प्रतिबिंब है तो उनकी कोई औकात नहीं है, इसलिए औकात नहीं है कि जो फोटो कॉपी है उनकी क्या औकात है, ओरिजिनल कॉपी तो वहां लेती हुई है, और ये उसकी प्रतिबिंब है, प्रतिबिंब के बाद उसके और प्रतिबिंब आगे बनाए तो बनाते रहो, उसे कोई उसे ओरिजिनल को कोई फर्क नहीं पड़ता। तो प्रतिबिंब प्रतिबिंब ही है, इसलिए ये बार बार संतों ने कहा है कि ये संसार नाशवान है, ये नाशवान इसलिए कहा है कि क्योंकि ये प्रतिबिंब है, तो इसलिए वो संतों ने नाशवान कहा है। हम भी जानते हैं कि ये नाशवान है, और हमने इसमें कितनी मेहनत करके देखी है, और बहुत समय दे देता, हाथ कुछ नहीं आता, रहता हाथ में कुछ नहीं, और होता सब कुछ है। तो ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर स्थिति प्रतिबिंब है, और अगर ओरिजिनल हाथ में पकड़े तो ओरिजिनल अगर मूल है पीछे की तरफ जाए तो वो वहां पर मूल प्रकट होता है, क्योंकि हमारी स्थिति इस वक्त प्राकृतिक में जी एज ए जीव आत्मा वहां पर स्थित है, तो हम ना तो पीछे मूल में हैं और ना ही आगे परमात्मा में हैं, ना हम परमात्मा को किसने देखा है, किसने देखा, कौन देखा, सब बेकार की बातें हैं, और उधर भी हमारे मूल को किसने देखा, किसने गया, ये भी सब बेकार की बातें, हम तो भाई वहीं पे राजी खुशी हैं, समेटने में लगे हुए हैं, हम नहीं जानते कि ये भगवान ही है ये नहीं, मगर अगर ये दोन अगर वो ऊपर वाला थोड़ी सी सांस बंद कर दे तो सारा हमारा नशा उतर जाता, सारी हमारी जो सुख संपत्ति है वो सारी धरी की धरी रह जाती। सवाल ये बात का होता है कि हम इन दोनों को नहीं जानते, और ना हम जानने की कोशिश करते हैं, हमें जानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये हमारे छोटेपन का एक असर है कि जब जैसे हमने एक उदाहरण दिया था कि अगर जैसे हमारी कोई संकल्पिक शक्ति होती है, चेतना है, चलती है, और हमको एक उंगली से कोई चीज उठानी है, तो वो इतने बड़े शरीर की जो इतनी बड़ी चेतना चली थी, तो हाथ में आते आते और माइंड में विचार करते करते एक उंगली मात्र रह गई, तो इतना मोटा शरीर था जहाँ इतनी मोटी चेतना थी, मात्र एक उंगली रह गई, छोटी हो गई, तो जो छोटी हो गई तो जितनी बड़ी चेतना चली थी और ये हाथ में पहुंचते पहुंचते यहाँ छोटी हो गई, और छोटी होने में ये एक छोटी हुई इसलिए वो सारी चेतना छोटी हो गई, बड़प्पन उसका सारा चला गया। यही हमारे मूल का स्थिति है कि हम अंडे के अंदर जब जीव होने के लिए वहां मौजूद हुए, हमने पाया कि हम जीव हो गए, छोटे हो गए, तो हम तो ये पहले खो चुके थे, अपना अस्तित्व तो पहले ही खो दिया था मैंने, जो बड़प्पन था वो खो दिया था मैंने, क्योंकि उंगली छोटी है, हमारा पेट मोटा है, टांगे मोटी है, उंगली छोटी है, मगर जो हमारी एनर्जी चली थी वो पेट टांगों सबको मिला के चली थी, मगर अंत में आकर के उंगली पे आ गई। तो ये विषय है कि जो जीव आत्मा है वो बिल्कुल अपने को थी तो वो मूल ही थी, बड़ी ही चतुर्भुजाकार थी, मगर वो चलते चलते आगे जीव होकर के इस प्राकृतिक में छोटी हो गई है, इसलिए वो एक केंद्रित हुई है। अब वो केंद्रित हुई है तो वो साकार निराकार का वजन ढो करके, अब हम देखो कितने बड़े साकार निराकार, देखो इतने बड़े बैठे, आप भी सुन रहे, हमें सारी क्षमताएं दी, ये सारी सब चीजें जो है ये सारा तामझाम हम समेट के बैठे हुए हैं, तो ये सारे हम हमारी प्रकृति का सिस्टम है, हम अपने पीछे मूल को छोड़ गए और आगे परमात्मा
हमें सोचने की जरूरत नहीं, हम यहीं पे खुश हैं। तो यहाँ पे जीव अपने को सब चीज पाकर के खुश रहता है, मगर हाथ इमेज के कुछ नहीं है। मगर जो व्यक्ति ऐसा है कि उसे आत्म का अनुभव हो जाए, तो उसको ऐसा लगता है कि ये सब चीजों से, वो ये प्रतिबिंबों से ना उदासीन हो जाता है, और वो उस पर किसी चीज का प्रभाव जो है वो नहीं पड़ता, ना तो प्रतिबिंब का पड़ता, ना मूल का पड़ता, ना परमात्मा का पड़ता, ना उसको जीवन का पड़ता, ना उसको मृत्यु का पड़ता, ना उसको वो प्रभाव नहीं पड़ता। जब उसके पर प्रभाव नहीं पड़ता तो वो किसी चीज को ग्रहण नहीं करता, जब ग्रहण नहीं करता तो फिर जब किसी चीज को हासिल नहीं करेगा तो उसको सुख दुख सब नहीं, वो एक ऐसी स्थिति में, उदासीन की स्थिति में, उसके लिए क्या सुख क्या दुख क्या मौत क्या जिंदगी सब ठीक है। तो ठीक है तो ठीक है, और ना ठीक है तो ना ठीक है। तो वो स्थिति में अपने को पाता है। ये स्थिति उसकी उस प्राकृतिक से बाहर निकल करके प्राकृतिक के दर्शन का और परमात्मा के दर्शन का और अपने मूल के दर्शन का, जब ये अपने दर्शन अपने आप को होता है इस तीनों जगह मैं ही हूं, तब जाकर के ये स्थिति उसको स्पष्ट होती है। तब ये जाकर के ये जो इतना बड़ा जंजाल फैला हुआ है, ये प्राकृतिक परमात्मा और मूल का जो जंजाल फैला हुआ है, ये तब जाकर के इससे वो फ्री हो जाता है और फिर रहता इसी में, ये उससे कोई फर्क नहीं पड़ता उसे। तो ये स्थिति उस वक्त आती है। तो हमने ये चीज अभी बताने को रह गए थे कि एक से अनेक पहले हुआ या एक से द्वैत पहले हुआ। तो ये चीज बहुत एक मिस्टेक आ रही है कि एक से, शास्त्र हमेशा वो ये कहता है, शास्त्र या कोई लोग संत भी कहते हैं, शास्त्र हमने पढ़ा नहीं कि कैसा शास्त्र है, हम तो शास्त्र के बारे में इतना ज्ञान नहीं रखते। तो हम ये बात जानते हैं कि संत महात्मा ये कहते हैं कि वो एक था, वो द्वैत हुआ और फिर वो अनेक हुआ। ये गणित ठीक नहीं है। एक था वो अनेक हुआ, जब वो अनेक उसने अपने को पा लिया तब उसको पता चला ये परमात्मा ने मेरे ऊपर कंट्रोल कर दिया, मैं प्राकृतिक हूं, तब वो जाके द्वैत की स्थिति आई। तो द्वैत एक मूल की प्रतिबिंब है और उसने जो बनाया है, जितना भी कुछ बनाया है, जितने भी उसको अंडे निर्माण कर रहा है, वो सारे काल्पनिक हैं और वो सारे अंडों का झुंड है, ये सारे काल्पनिक हैं और वो खुद भी काल्पनिक ही है। तो काल्पनिक ने जो चीज तैयार करी वो भी काल्पनिक है। ये चीज एक चीज हम जो बताने रह गई थी कि वो एक से पहले अनेक हुआ, बाद में द्वैत होकर उसने कार्य किया, ये चीज। So friends, this must be very clear that how one reality became multiple firstly, and then it got into the dual state, the whole Prakriti and Paramatma. So one became many, and then there was the realization of two types of energies. So you must have understood, hopefully, how one became many. Right, so one became many. Many means many experiences of the one reality. Right, so multiple jivatmas are all time bound. Okay, space bound. There are different states. Okay, and there are different states of mind also. Right, so physically and mentally. Okay, there are different states, and according to the different states, there are multiple jivatmas. After it got into multiple jivatmas, then it realized that I have got many experiences. Many experiences means many experiences in the form of multiple jivatmas. Okay, then there was the realization of the whole system. The whole Prakriti. That is why Sharmaji is saying, firstly one became many, and then many became two, and then the two energies started working, because the whole creativity, as you call it, the whole creativity is due to the energy of consciousness, which is Paramatma, which acts upon the whole Prakriti. And Prakriti contains multiple jivatmas. So this is the system, how this existence exists and works.
So that's all in this episode. Hopefully in the next episode, we'll be coming up with some more important questions or point, or we may be discussing some slokas of Avadhut Gita. Thank you.